आज हम ऐसे ही राइड पे हैं और एक V3 जो कि एग्जॉस्ट के साथ है। V3 जो कि एग्जॉस्ट के साथ है। हमारे पास एक यही टुकड़ा है, मुझे पता है कि हर बार यही रिपीट होता है हर ब्लॉग में। तो इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। हाँ उठ जाती है, ये तो बड़े जल्दी उठ जाती है। तो आए तो वैसे राइड पे थे, ऐसी छोटी सी राइड, बाइकर्स वगैरह मिल रहे थे। बट हुआ क्या कि यहाँ पे V3 मिल गई और इसमें एग्जॉस्ट डला हुआ है। और मुझे पता है कि बहुत से लोगों को बहुत पसंद है एग्जॉस्ट। एक्रोपोविक इसमें डला हुआ है, जो मैंने अपाचे में डाला हुआ था वही एग्जॉस्ट है, ये इसमें डला हुआ है। और इसमें ये जो पूरी की पूरी बैंड पाइप है ये चेंज नहीं किया जो भाई हैं, इन्होंने स्टॉक के ऊपर ही इसको यूज़ किया है। क्योंकि स्टॉक के ऊपर क्या है कि बोल रहे हैं कि साउंड ना थोड़ा बेसी बनता है, जैसे अपाचे में था सेम ना, SC के ऊपर लगाया हुआ था वैसे बन रहा है। इन्होंने पाइप भी यूज़ की थी पहले, बट बहुत लाउड हो गया था। अब ये थोड़ा मतलब बेसी साउंड है। थोड़ी देर पहले जैसे मैं बता दूंगा अभी साउंड का एग्जॉस्ट नोट, जैसे सिंपली एग्जॉस्ट नोट देता हूँ मैं आपको। तो ये सिंपल एक एग्जॉस्ट नोट है। बस पंगा ये रहता है कि ये वेल्डिंग सारी ख़राब हो जाती है इससे, मतलब वेल्डिंग अजीब लगती है ना जब भी आप एग्जॉस्ट ऐसा चलाते हो। मैं तो वैसे बिल्कुल भी नहीं करता हूँ जस्ट, बट चलो स्टिल। और इसमें मॉडिफिकेशन हो रखी है, जैसे कि विंगलेट डला हुआ है इसमें, ठीक है। ये रहा आपका विंगलेट एक जो बबल वाइज, और इसके बाद ये जो आपके लीवर प्रोटेक्टर्स होते हैं वो डले हुए हैं इसके अंदर। एक रैम माउंट लगा हुआ है फ़ोन के लिए, और फर्दर इसमें टेल लाइट डली हुई है। एक एग्जॉस्ट थी जो मेन पॉइंट था इसका दिखाने का, वो मैंने आप लोगों को शो करा दिया है। तो मतलब सही लग रही है। विंगलेट भी है इसमें, ये जो है नीचे, वैसे बिल्कुल सही लग रही है चीज़, मतलब देखा जाए तो। V3 ना मुझे भी बहुत पसंद थी एक टाइम पे, तो क्या बोलूँगा, हमने ड्यूक ले ली और ये भी सही चीज़ है, पावर ज़्यादा मिल गई, सब कुछ मिल गया उस हिसाब से। पर ये आपकी V3 है अभी मॉडिफाइड। मैं एक थंबनेल के लिए फ़ोटो ले लेता हूँ एक। ये जा रहे हैं आगे रिवाल्से साइड घूमने। हमारा हो गया, मतलब हम शॉट मिलने के लिए आए थे, तो अब हम आगे चलते हैं, इनको आधे रास्ते तक सी ऑफ कर लेते हैं एंड देन वी कैन गो होम। तो ये रहे बंदे, ये रहा। क्या नहीं हो रहा? ऑन नहीं हो रहा, फ्लैश नहीं हो रहा। अच्छा अपना तो ऑन है भाई, बढ़िया। अरे ये बटन ख़राब हो जाता है, मेरे पाचे में भी यही पंगा था, ये बटन ना ख़राब हो जाता है। हाँ ये ठीक रहता है। एग्जॉस्ट के मज़े ही। सो ये साउंड है एग्जॉस्ट का। हम तो आराम से ही चलेंगे, आराम से ही चलेंगे बिल्कुल। A few moments later. अब सारे अपने अपने रास्ते जा रहे हैं, इनका प्लान चेंज हो गया। पहले रिवाल्सर जा रहे थे, अब ये जा रहे हैं देवीगढ़, जहाँ पे मैं पहले जाके आया हूँ थोड़े पहले।
ओके I was found here. You come around. So this is it for this video. आई होप एंजॉय किया होगा आप लोगों ने। वैसे मैं ऐसे मतलब राइड्स वाले ब्लॉग बनाता नहीं हूँ, बट आज बना दिया, और ऊपर से हमें एक टॉपिक भी मिल गया अच्छा वाला, मतलब बढ़िया टॉपिक था वो वाला, वो मिल गया। अब ऐसा हो गया कि एक वीडियो में कुछ तो रहेगा जो मॉडिफिकेशन से रिलेटेड है, क्योंकि मेरा मैक्सिमम चैनल मेरा इसी पे बेस्ड है। सो मैं थोड़ा शिफ्ट कर रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ कि जैसे थोड़ा ट्रैवल और ब्लॉग्स वगैरह भी चलते रहे तो बढ़िया है सारा का सारा।